Hi, I'm David Singh Raut and you are watching DW All Bharat Vlog YouTube channel। आज हम लोग बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। सूखी खांसी की जो दवाई होती है उसके बारे में। जनरली यार हर कोई परेशान हो जाता है जब सर्दी स्पेशली विंटर का टाइम होता है और खांसी हो जाती है। अच्छे अच्छे कफ सिरप ले लेते हैं बट कोई उसका रिज़ल्ट नहीं मिलता है। बट ये जो दो मैंने ये मेडिसिन रखी हुई है, ये दो डिब्बी रखी हुई है, ये आप देख रहे होंगे शहद है जिसे हनी कहते हैं। एंड दिस इज चूरन विच इज़ कॉल्ड सिप्टोप्लादी चूरन। और ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। घर पे मैंने अपने बच्चे को पिलाया था। इसको करना क्या, आपको 2 चम्मच इसको ऐड करना है, 2 चम्मच चूरन को और 1 चम्मच शहद लेना है। दोनों को मिलाकर आपको कटोरी में लेकर आग में पका देना है। दोनों को मिक्स कर देना है टोटली। दोनों को मिक्स होने के बाद थोड़ा हल्का ठंडा हो जाए तो उसके बाद 1 साल से ऊपर वाले बच्चे को पिलाना है और बड़े तो ले ही सकते हैं। आई एम गिविंग यू 100% गारंटी के साथ कह रहा हूँ। अगर खांसी ठीक ना हो तो, चाहे वो कुत्ता खांसी हो, स्पेशली लोग यहाँ पे कहते हैं कि यार नॉर्मली लैंग्वेज में कुत्ता खांसी हो, अगर सूखी खांसी अगर ठीक ना हो तो, राइट। सो गाइज, आज के वीडियो में ये मैसेज अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाकी विल मीट योर नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।